कैरिश कादरी भाई से ये पॉक्स मैजिक मुझे कल पार्सल मिला और मैं ये कहना चाहता हूँ भाई, मैंने पहले पैसे भेजे थे और 7-8 दिन के बाद मुझे डिलीवरी तुरंत मिल गया। तो ऐसे फंसाने वाला कुछ काम नहीं है। पहले एडवांस पैसे देने के बाद भी माल आ जाता है। अभी मैं जो मेरे पॉक्स वाले जो बच्चे हैं, पीछे आपको मेरी ढाबल दिख रही होगी, तो पॉक्स आए हुए जो बच्चे हैं उनको अभी मैं दवा डालता हूँ। ये हमारे दीपक भाई है, अभी हम लोग ये पॉक्स डालेंगे उनको।